हार्ट साउंड के बारे में बात कर रहे हैं कि हार्ट साउंड हमें किस तरीके से डिटेक्ट होता है। तो उसमें सबसे पहली जो चीज़ है, जो हमने हार्ट बीट को देखना होता है, वो हम स्टेथोस्कोप की मदद से देखते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर्स वगैरह ने यहाँ गले में डाली होती, तो सबसे पहले जो हार्ट बीट को चेक किया जाता है वो हमें स्टेथोस्कोप की मदद से चेक किया जाता है, ठीक है। और दो तरह के जो साउंड है वो हमारे पास उसमें प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, ड्यूरिंग वन कार्डिक साइकिल, यानी कि कार्डिक साइकिल की एक रोटेशन में दो तरह के साउंड प्रोड्यूस होते हैं। हम एक एक को बारी बारी डिस्कस करेंगे, फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड को। उससे पहले जरा हार्ट साउंड की थोड़ा सा ब्रीफ देख लेते हैं, ठीक है। टू साउंड्स के बारे में बात करें, टू साउंड्स इन द नॉर्मली हेयर ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल, दो तरह के साउंड्स वो बता रहे हैं कि कार्डिक साइकिल में हमें नजर आते हैं। इन सम केसेस वन में हेयर अ थर्ड और फोर्थ साउंड, और कुछ केसेस में हमें थर्ड या फोर्थ साउंड भी पता चलता है। इसमें क्या बता रहा है, दी साउंड्स आर मेड बाय द क्लोजर ऑफ द हार्ट वेल्स, ठीक है, एंड द एक्सेलरेशन एंड डीएक्सेलरेशन और द वाइब्रेशंस ऑफ द वेव ड्यू टू ब्लड फ्लो इन द कार्डिक चैम्बर। अब इसमें स्पीड अप भी हो रही है, डाउन भी हो रही है, ये बात भी हो